Assalamualaikum grade 10. How are you? Faiza Nadeem here with your English lesson. And as usual, not only me, but everyone around here is wishing and praying and hoping that all of you are healthy and safe. All of you are attending your school regularly, are going for hangouts, are going for eat-outs. But among all this hustle and bustle of life, do not ever forget the significance and importance of your academics. डेट डे और सब्जेक्ट लिख के ना ऐसे एक स्केड्यूल बना लो और उस स्केड्यूल को रिलीजियसली फॉलो करो कि आज मैंने ये वाले सब्जेक्ट का ये वाला चैप्टर प्रिपेयर करना है. 2 आवर्स भी आप पर डे दोगे ना अपनी एकेडमिक्स को तो आराम से हो जाएगा सारा काम. क्या करेंगे हम आज? I'll tell you within a minute. So, without further ado, let's start today's lesson. जी बच्चा, what is the board telling you? I'm not calling betas and bitiyas out today. I'm calling you all together. So what is the board telling you? The board is telling you that we are going to do what I usually do during the last lectures of one specific unit. We are going to do the MCQs, choose the correct spelling related to the grammar and to the comprehension topics of the units therein. I have picked these from different sources along with your past papers. अब चूंकि ये पोएम आसान थी तो इसके जो चूज द करेक्ट स्पेलिंग है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, 3 है. तो इसका ये मतलब है कि जो आपको मैंने कहा है कि एक डिक्टेशन लिस्ट प्रिपेयर कर लो और उस लिस्ट के अकॉर्डिंगली अपनी वोकैबुलरी प्रिपेयर कर लो, डिक्टेशन प्रिपेयर कर लो. तो आपने ऐसे ही करना है, अपनी वोकैबुलरी और अपना डिक्टेशन प्रिपेयर करना है ताकि आपका चूज द करेक्ट स्पेलिंग का कोई भी मार्क लूज ना हो. अब जो आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होता है, एमसीक्यूज होते हैं, वो कैसा होता है? वो ऐसा होता है बेटा, A, B, C, D and this is your question number 1, question number 2. ठीक है? और इन क्वेश्चंस से रिलेटेड वहां पर सर्कल्स होते हैं. आपको ये सर्कल्स कलर करने होते हैं. इसको कहते हैं बबल शीट. ये आपकी बबल शीट होती है. ठीक है? आपने बबल शीट को फिल इन करना होता है इन क्वेश्चंस के अकॉर्डिंगली. ठीक है? जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, ठीक है, इसका कौन सा आंसर करेक्ट है आपने वो उस रिस्पेक्टिव सर्कल को कलर करना है. लेट्स से हम ये कहें कि VARNTRUS, WARNTROUS, WANTROUS या WONTROUS. Which spelling is correct? You all know that. Yes, this one is the correct one. ये आपकी करेक्ट स्पेलिंग है. You know it. तो आपने क्या करना है? क्वेश्चन नंबर 1 का D को कलर करना है. ये आपने कर दिया. Let's move on to question number 2. NOISE, NOESE, NEICE. ये नीस नहीं है, याद रखना. ठीक है? क्योंकि हम नॉइज की बात कर रहे हैं. एंड NAISE. तो क्या करेक्ट स्पेलिंग है? दिस वन इज द करेक्ट स्पेलिंग, नॉइज. यानी पार्ट ए इज द करेक्ट आंसर. पार्ट ए को कलर कर दिया. अब क्या हुआ कि आप जल्दी में थे, आपने 2 का पार्ट ए कलर करने के बजाय 2 का भी डी कलर कर दिया और फिर रियलाइज किया कि हमने ये तो गलत कर दिया है. उसको आपने किया क्रॉस और ए को आपने कलर कर दिया. तो बेटा आपकी बबल शीट होती है स्कैन. जब ये स्कैन होगी तो ये वाला जो पार्ट है ये आपका डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, कैंसिल कर देंगे एग्जामिनर. वो कहेंगे कि इसने चीट किया है. और वैसे भी कंप्यूटर तो प्रोग्राम्ड होता है, उसकी प्रोग्रामिंग सेट है कि अगर सारे बबल साफ हैं और एक बबल कलर है तो उसने उसको एक्सेप्ट करना है, बाकी सब तो उसकी प्रोग्रामिंग में कैंसिलेशन है. तो आपको इसका 0 मिलेगा. अपने आप को मार्क नहीं करो, पहले एमसीक्यूज पेपर पे सॉल्व करो और उसके बाद फिर बबल शीट पे सॉल्व करो. ठीक है? मिल जाता है टाइम बेटा. स्टॉप वॉच करके एमसीक्यूज को और इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करोगे, टाइम मिल जाता है. डोंट वरी अबाउट द टाइम. ऑलराइट? सो द थर्ड इज FEBORITE,
FAVOURITE, FAVOURTE और FAVORTE. तो कौन सा फेवरेट इज करेक्ट? दिस फेवरेट इज करेक्ट. हमको पता है कि ये फेवरेट करेक्ट आंसर है. अब यहां पर आते हैं कॉम्प्रीहेंशन MCQs. स्पेलिंग सिर्फ ये 3 थी. अच्छे से याद कर लो, डिक्टेशन दे दो. ये तो ऐसे स्नैप ऑफ अ फिंगर का काम है ना. MCQs. I ate a dash sandwich. इसमें आपने बतानी है नेगेटिव कॉनोटेशन. नेगेटिव कॉनोटेशन क्या होती है? कॉनोटेशन क्या होती है? कॉनोटेशन वो वर्ड्स होते हैं जिनकी सिमिलर मीनिंग्स होती हैं, लेकिन वो डिफरेंट जगह पे डिफरेंट तरीके से यूज होती हैं. ठीक है. एक कॉनोटेशन होती है पॉजिटिव कॉनोटेशन. वो होती है जब आप किसी चीज को बेहतर एंगल से देखो, जिसको साइकोलॉजिकली कहते हैं ना कि ऑप्टिमिस्ट और पेसिमिस्ट. ऑप्टिमिस्ट is the person who looks at the half filled glass of water and pessimist is the person who looks at the half empty glass of water. ठीक है. तो पॉजिटिव कॉनोटेशन नहीं है, ये नेगेटिव कॉनोटेशन है. नेगेटिव कॉनोटेशन ये होती है कि यू हैव टू लुक एट हाफ एम्प्टी ग्लास ऑफ वाटर. ठीक है. आई एट अ डैश सैंडविच. अब इसमें आपके पास ऑप्शन है मॉइस्ट, ग्रिम, सॉगी और अनईजी, जिसमें हम ग्रिम और अनईजी तो रूल आउट कर देते हैं. यू आर लेफ्ट विथ मॉइस्ट एंड सॉगी. ग्रिम और अनईजी क्यों रूल आउट किए? कि ग्रिम और अनईजी डू नॉट रिलेट टू द सैंडविचेस. सैंडविचेस नीदर ग्रिम होते हैं नॉर अनईजी होते हैं. ठीक है. या मॉइस्ट होंगे या सॉगी होंगे. ठीक है. नेगेटिव लिखना है. मॉइस्ट यानी हल्का हल्का गीला और सॉगी का मतलब होता है कंप्लीट ड्रेंच्ड. तो हम लिखेंगे आई हेट सॉगी सैंडविचेस, क्योंकि हमने नेगेटिव बताना है. ठीक है. इसी तरह से दूसरा, everyone has a dash on his or her face. यहां पे आपने पॉजिटिव बतानी है. ठीक है. सैडनेस, पॉजिटिविटी. स्मर्क. स्मर्क क्या होती है? कोई बहुत ही शरारती काम या किसी से सख्त बदला लेना होता है ना, तो वो वाली स्माइल. स्माइल मुस्कुराहट. और ग्रिम, ग्रिम का मतलब होता है सैड. ठीक है. तो everyone when going back to their homes will definitely not have sadness or grim expressions on their face. They are going to have a huge smile because they have had a big party, they have enjoyed, so they are going to have a big huge smile on their face. Next is some of the monkeys made dash faces. आपने पॉजिटिव कॉनोटेशन यूज करनी है. किस तरह के फेसेस बनाए? ब्रेव फेसेस. यार ब्रेव फेसेस कौन से होते हैं मुझे भी बताना अगर आपको ये लग रहा है तो. फूल हार्डी फेसेस, बहुत ही ज्यादा बेवकूफों वाले फेसेस, या हिलेरियस फेसेस, तो बस्तगफार बेतहाशा हंसने वाले फेसेस, या अम्यूजिंग फेसेस जिनको देख के आप अम्यूज हो, जिनको देख के आप एंटरटेन हो, तो बेटा वो बनाएंगे अम्यूजिंग फेसेस, क्योंकि हमने पॉजिटिव कॉनोटेशन की बात की है. हमने अगर नेगेटिव की होती तो हम फूल हार्डी लिख सकते थे, और फर्दर नेगेटिव बनानी होती तो हम हिलेरियस लिख सकते थे, किसी का मजाक उड़ाने वाली. लेकिन वी आर स्पीकिंग अबाउट पॉजिटिव कॉनोटेशन, तो हमने अम्यूज्ड लिखा है. ठीक है. ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेंटेंस. Antonym of bright is. Synonyms are the words with the similar meanings and antonyms are the opposites. याद रखो, बांध लो, यहाँ पे डाल के इसको लॉक कर लो. ठीक है. So antonyms are the words with opposite meanings. Antonym of bright is. Bright क्या होता है? Shiny, रौनक. ठीक है. और इसका एंटोनिम क्या होगा? Brilliant. Brilliant और bright तो सेम है ना. Clear, साफ नहीं. राइट तो चमकीला है, चमकीले का ऑपोजिट क्लियर नहीं होगा. बोरिंग, नो. डार्क, अंधेरा. तो ब्राइट का एंटोनिम होगा डार्क. ठीक है. ब्राइट यानी चमकता हुआ, रोशन. डार्क का मतलब होता है अंधेरा. एंड व्हेन द सन comes out after this rain shall stop. This is a
line from your poem The Rain, which is written by, मैंने कहा था याद कर लो, W.H. Davies. Good. तो वो ये कह रहे हैं कि comes out जो है उसका क्या मतलब है over there in this line. Comes out का क्या मतलब है over here in this line. Passes, spreads, appears or hears. The sun is definitely not going to hear anything. ठीक है? Sun is not going to pass anywhere. The sun is coming out. It's not the sunlight that is going to spread. So you are left with only one option, that is appear. When the sun comes out, when the sun appears. ये जो थे ये आपके MCQs थे comprehension से related. अब हम MCQs करेंगे जो grammar से related है. हम तमाम वो MCQs करेंगे जो ग्रामर से रिलेटेड हैं. कौन से? सिनोनिम ऑफ लवली इज, लवली का सिनोनिम क्या है? सिनोनिम क्या होते हैं? सिनोनिम्स आर द वर्ड्स विद सिमिलर मीनिंग्स, राइट? तो लवली का सिनोनिम अनअट्रैक्टिव तो नहीं होगा. हम सिनोनिम ढूंढ रहे हैं, हम एंटोनिम नहीं ढूंढ रहे. ब्यूटीफुल हो सकता है, आगे देख लेते हैं. अगली और सैड, सिनोनिम ढूंढ रहे हैं ना, एंटोनिम तो नहीं. तो unattractive, ugly or sad have mostly the words with a similar meaning. The odd one out is beautiful. So the synonym of lovely is beautiful. Sarmat ate a lot of sweets. सरमत ने बहुत सारी स्वीट्स खाई. अब आपने ये बताना है कि ये जो ate है ये कौन सा वर्ब है? ये आपका रेगुलर वर्ब है, ट्रांजिटिव है, इंट्रांजिटिव है या ऑक्सिलरी वर्ब है? ऑक्सिलरी वर्ब्स कौन से होते हैं? इज, एम, आर, वॉज, वर. ठीक है, ये ऑक्सिलरी वर्ब नहीं है. ये इंट्रांजिटिव नहीं है क्योंकि एक स्पेसिफिक इसका ऑब्जेक्ट है. इस वर्ब को खाने का एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट है. ये इंट्रांजिटिव नहीं है. ट्रांजिटिव वर्ब है क्योंकि वो एक प्रॉपर ऑब्जेक्ट है जिसको वो खा रहा है. तो ये आपका ट्रांजिटिव वर्ब है. Sarmat ate again the same sentence. Why this has been done? Because one sentence can come in very different ways. आपको sentence को synthesize करने की, उसको समझने की जरूरत है. Sarmat ate a lot of sweets. Which tense this specific sentence is in? You have to find it out. Whether it's a present tense, it's a past tense, it's a future tense या none of these. अब what are tenses? Tenses are time periods. और ऐसा हो ही नहीं सकता कि जिंदगी का कोई टाइम पीरियड ना हो. तो इसको तो हम रूल आउट कर देते हैं. ठीक है, विल और शैल है, नहीं, रूल आउट हो गया. ईट से, नहीं, रूल आउट हो गया. एट है, तो कौन सा टेंस हुआ? गुड, पास्ट टेंस. नेक्स्ट इज द सेंटेंस द मून वॉज अ मिस्टी शेडो contains an example of. The moon was a misty shadow. किस चीज की एग्जाम्पल है? वो आपकी सिमील है, मेटाफोर है, पर्सोनिफिकेशन है या एलिटरेशन है? एलिटरेशन होती है द रेपिटेशन ऑफ द कॉन्सोनेंट साउंड. इसमें कॉन्सोनेंट साउंड्स की रेपिटेशन तो नहीं है. मून और मिस्टी है लेकिन वो रिपीटेडली नहीं आ रहे. ठीक है, एलिटरेशन रूल आउट कर दी. पर्सोनिफिकेशन इज गिविंग non-human things human-like qualities. यानी life qualities are given to the dead things, the non-living things. तो moon is definitely a non-living thing. और हमने misty shadow, एक हमारा shadow होता है ना, उससे उसको represent किया है. चलो इसको ध्यान में रखते हैं, पीछे जाके देखते हैं. metaphor होता है comparison of two things. नहीं, दो चीजों का comparison नहीं हो रहा. यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि जो चांद था वो एक मिस्टी शेडो था. वी आर नॉट एक्चुअली कंपेयरिंग द टू थिंग्स. और सिमील तो बिल्कुल ही रूल आउट कर दिया ना, क्योंकि इसमें लाइक और एज नहीं है. तो क्या हुआ? पर्सोनिफिकेशन. पर्सोनिफिकेशन इज गिविंग ह्यूमन क्वालिटीज टू non-living beings, and it's a figure of speech that is used in poetry. Never ever forget it. Do not forget your figurative language, especially when they are used in the poems. We walked dash the lake.
preposition, you have to find the preposition. अब आप besides the lake भी घूम सकते हो, lake के into घूम सकते हो नहीं ना, lake के around घूम सकते हो, ठीक है, और lake के from घूम सकते हो, from into नहीं, तो you are left with besides and around. Now look at the water quantity present in the lake. Lakes are usually large areas of water. तो आप लेक के अराउंड घूम सकते हो, बिसाइड नहीं, ठीक है. You walked around the lake. Next is, he was not invited to the party, and you have to find the tense. He was not invited to the party. Past continuous है, ing लगा हुआ है, नहीं, रूल आउट हो गया. Past perfect है, इसमें had लगा हुआ है, नहीं, रूल आउट हो गया. पास्ट इंडेफिनिट है, हाँ ये हो सकता है. नेगेटिव, अब नेगेटिव कोई टेंस नहीं होती, ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए लगाया गया है क्योंकि ये सेंटेंस स्टाइल जो है वो नेगेटिव है. आपने नेगेटिव को सर्कल नहीं करना, उन्होंने आपको स्पेसिफिकली टेंस पूछा है. कंफ्यूज नहीं होना, ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए और आप मार्क्स लूज करें या आप कितने ध्यान से क्वेश्चन को रीड कर रहे हैं इसलिए लिखा गया इधर. तो this is past indefinite tense. The answer is past indefinite. 6 I have done, right? I have brought 13 sentences for you. Let's move on to the 7th one. They played hockey for an hour. 1 घंटे के लिए उन्होंने हॉकी खेली, ठीक है. अब जो उन्होंने खेला है, जो काम किया है, जो वर्ब है, you have to identify that verb, whether it's transitive, intransitive, phrasal or present verb. There is no such thing as present verb. So rule this out. This has been here just to confuse you up. Now we come to the phrasal verb. It's not a phrasal verb, right? This is not a 2-word verb. It's only a single verb. ठीक है, तो phrasal verb को भी rule out कर दिया. अब हमारे पास रह गए हैं transitive और intransitive. उन्होंने जो गेम खेला उसका कोई स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट है? हाँ है, हॉकी. तो ये आपका ट्रांजिटिव वर्ब हो गया, इंट्रांजिटिव नहीं हुआ. इंट्रांजिटिव वर्ब वो होता है जिसका कोई स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट नहीं होता. यू गॉट एंग्री विद योर सिस्टर, ठीक है, एंग्री विद योर सिस्टर, गॉट इसमें वर्ब है, ठीक है. एंग्री इज द एक्शन, वो बता रहा है आप क्या हुए अपनी बहन के साथ. वो नाउन नहीं है, वो जेरेंट नहीं है. एंग्री इज नॉट अ वर्ब कि हम उसको एज अ जेरेंट इधर यूज करें, ठीक है. वो एडजेक्टिव है, वो वर्ब भी नहीं है. क्या हुए आप एंग्री हुए. किसके साथ? सिस्टर के साथ. शी नोज द सीक्रेट. अब ये कौन सा वर्ब है? ट्रांजिटिव है, इंट्रांजिटिव है, फ्रेजल है या रेगुलर है? रेगुलर और फ्रेजल को तो डायरेक्टली रूल आउट कर दो क्योंकि फ्रेजल वर्ब 2-word वर्ब होता है, 2 words नहीं है. कैंसिल. अब क्या रह गया आपका रह गया रेगुलर. रेगुलर वर्ब्स कोई चीज नहीं होते. रेगुलर और इरेगुलर वर्ब हम तब कंसिडर करते हैं जब हमने उनके टेंसेस क्रिएट करने होते हैं, तो इसको भी रूल आउट कर दो. ये आपको सेंटेंस से हाईलाइट करना है कि कौन सा वर्ब है. आपको ये बताना है कि ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव, तो ये ट्रांजिटिव है क्योंकि उसको पता है कि कौन सा सीक्रेट है, उसका एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट है. दिस इज द ट्रांजिटिव वर्ब. शी हैंग्स द पेंटिंग ऑन द वॉल. अब इसमें हैंग्स जो है वो आपने डिस्क्राइब करना है कि वो कौन सा वर्ब है. वो आपका ट्रांजिटिव है, इंट्रांजिटिव है, फ्रेजल है या पार्टिसिपल है. पार्टिसिपल होता है जब आईएनजी या ईडी लगा हो, कुछ नहीं है, ठीक है. फ्रेजल वर्ब 2-word वर्ब्स होते हैं, नहीं है. ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव आपका ऑब्जेक्ट मौजूद है जो वो हैंग करिए, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट मौजूद है, ठीक है. तो ये कौन सा वर्ब हुआ? ट्रांजिटिव वर्ब, बिकॉज यू हैव अ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ऑफ हर एक्शन. वो जो एक्शन कर रही है उसका आपके पास डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. नेक्स्ट इज द पेंटिंग हैंग्स ऑन द वॉल. अब पेंटिंग जो है वो हैंग की जा रही है वॉल पे. अगेन
पार्टिसिपल और फ्रेजल हमने जिस तरह पहले रूल आउट किए थे अभी भी रूल आउट करते हैं। हम कंसिडर करते हैं इंट्रांजिटिव और ट्रांजिटिव को। हमें ये पता है कि वो हैंग की जा रही है, वो पेंटिंग है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, तो ये ट्रांजिटिव है। द मेटाफॉर एप्पल ऑफ वंस आई मीन, एप्पल ऑफ वंस आई का क्या मतलब है? ये एक मेटाफॉर है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये आंख का डिजीज है, आंखों में कोई जिस तरह से कैटरैक्ट होता है इस तरह से एप्पल हो गया है? नहीं। फेवरेट ऑफ समवन, द टीचर हैज टोल्ड अस दिस व्हेन वी वर डूइंग द ग्रामर MCQs of Unit 5. But let's consider the rest of the options as well before coming down to this. ठीक है, फ्रेंड है या एनिमी है? याद है एप्पल ऑफ वंस आई अपने फादर की फेवरेट होना किया था हमने। फेवरेट ऑफ समवन, एप्पल्स ऑफ वंस आई means you are favorite of someone. Flowers were fluttering and dancing in the breeze. Fluttering and dancing. ठीक है, क्या है ये? ये बेटा human like qualities are given to the non-human beings. Flowers, right? तो ये आपकी alliteration हो जाएगी, repetition of consonants, no. ये आपकी सिमिल हो जाएगी, no. ना इसमें as है ना like है। ये आपका metaphor होगा, नहीं। कंपैरिजन तो है ही नहीं इधर। ये क्या है? ये पर्सोनिफिकेशन है, बिकॉज वी आर गिविंग नॉन ह्यूमन थिंग्स समथिंग दैट ह्यूमंस डू, राइट? सो दिस इज पर्सोनिफिकेशन। Now recapitulate today's lesson. What did we do? We did the MCQs related to the choose the correct spelling, to the comprehension and to the grammar. This was an extra work that we had done related to this specific subject, to this specific unit. सारा कुछ कॉपी में नोट डाउन कर लेना, लाजमी सारा काम अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना, so that you have a thick backup, you have a thick bank of the ऑब्जेक्टिव्स, और एग्जाम से पहले गो थ्रू करना, फुल मार्क्स आ जाएंगे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखना, हंसते रहना, खेलते रहना और एकेडमिक्स को प्रायोरिटी देना। अल्लाह हाफिज।